फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हो? मैं बहुत अच्छी हूँ। आज ऑलवेज सुजाता फन में मैं एक वीडियो लेके चली आई हूँ। अगर वीडियो अच्छे लगे तो लाइक कमेंट कर देना। अगर मेरे चैनल पर नए हो सब्सक्राइब बटन ज़रूर दबा देना और नोटिफिकेशन बेल ऑन करना मत भूलिए, तो मैं वीडियो छोड़ने पे आप लोगों को मिल जाएगा। मैं जो आज वीडियो कर रही हूँ वो है बिग बर्पिंग चैलेंज। चलिए शुरू करते हैं। देर आप लोग का सपोर्ट मिल रहा है, इसीलिए बहुत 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 ही थैंक यू। आप लोग ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए और मैं ऐसे ही टुक टुक करके ग्रो होते रहूँगी। चलिए बिग बर्पिंग चैलेंज शुरू करती हूँ। चलिए पहले मैं थोड़ा पानी पी लेती हूँ। पहला हुआ है, दूसरा, मैं ऐसे ही बर्पिंग करती रहती हूँ, कुछ खाने का ज़रूरत नहीं है। मुझे कैसे पागल जैसे लग रही है। देखिए मैं घर के काम करते करते ही वीडियो बना रही हूँ। ये ठोट देखिए थोड़ा कट गया है, देख रहे हैं? मैं कौन माने इतना ज्यादा कर सकती हूँ क्या, बोलिए? कुछ खाने की भी जरूरत नहीं है। आप लोग को जरूर बताना मेरा कैसा हो रहा है वीडियो। मुझे ही देख का हंसी लग रही। चलिए यही पे और नहीं हो सकता, मुझे काम काम भी है। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट कर देना। सब अच्छा है ना? टाटा बाय बाय, गुड नाइट।